तो दोस्तों आज जब मैं टोचन किंग को लेकर जा रहा था तभी गुरुवीर भाई अपना डंपर ट्रक लेकर आते हैं और बोलते हैं कि तुम मुझे टोचन में बार बार हरा देते हो, अगर तुम मेरे इस ट्रक को टोचन में हरा दोगे तो मैं अपना ट्रक तुम्हें दे दूंगा। तो मैं भी कहता हूँ कि ठीक है और हम मैदान में आ जाते। तो दोस्तों टोचन लगाने से पहले जो भी नीशु भाई को दिल से चाहता है वो वीडियो को लाइक करे और कमेंट में ये वाला इमोजी कमेंट करे और हमारा मुकाबला शुरू होता है। और काफी देर मुकाबला चलने के बाद भी हमारा टोचन किंग जीत जाता है और हम ट्रक को लेकर चले जाते हैं।